आज की दुनिया में हर कोई कुछ न कुछ कह रहा है। हर कोई अपने सपनों की घोषणा कर रहा है। सोशल मीडिया, दोस्तों की बातें, बड़ी बड़ी योजनाएं। लेकिन एक सच्चाई है जिसे हम अक्सर भूल जाते हैं। बोलने से कुछ नहीं बदलता, बदलाव सिर्फ करने से आता है। आज की यह कहानी उन लोगों के लिए है जो जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, पर शोर नहीं, परिणाम बनना चाहते हैं। आरव एक साधारण परिवार से आने वाला लड़का। सपने उसके बड़े थे, पर जिंदगी वैसी नहीं। वह हर किसी से कहता था, मैं कुछ बड़ा करूंगा, मैं अलग बनूंगा, मुझे बस सही मौका चाहिए। कॉलेज में, दोस्तों के बीच, रिश्तेदारों के सामने उसकी बातें तेज थीं, पर उसकी जिंदगी वहीं की वहीं खड़ी थी। जब कोई पूछता, आज क्या किया, आरव जवाब देता, आज नहीं, कल से शुरू करूंगा, अभी सीख रहा हूं, सब प्लान तैयार है। असल में वह बोलकर खुद को तसल्ली दे रहा था। उसे लगता था, बोल देने से काम आधा हो गया। पर सच यह था, बोलने से वह हर दिन अपने सपनों से दूर जा रहा था। उसी शहर में एक और आदमी रहता था। नाम था अमन। न ज्यादा बातें, न बड़ी घोषणाएं। सुबह जल्दी उठता, काम करता, खुद पर काम करता। कोई नहीं जानता था वह क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है। क्योंकि अमन अपने काम का प्रचार नहीं करता था। एक दिन आरव ने मजाक में पूछा, तुम इतना चुप क्यों रहते हो, कुछ बोलते क्यों नहीं। अमन ने शांत होकर कहा, क्योंकि अगर मैं बोलता रहूं तो करने का समय नहीं बचेगा। यह जवाब आरव को अजीब लगा। समय बीतता गया। आरव अब भी बातों में उलझा था, और अमन हर दिन खुद को बेहतर बना रहा था। धीरे धीरे लोगों ने बदलाव देखना शुरू किया। अमन के पास काम था, पहचान थी, आत्मविश्वास था। बिना शोर के एक दिन आरव पूरी तरह टूट गया। न काम, न दिशा, न भरोसा। वह अमन के पास गया और पहली बार कुछ नहीं बोला। अमन ने कहा, जब तुम ज्यादा बोलते हो तो दिमाग सोचता है कि काम हो गया, पर खामोशी दिमाग को मजबूर करती है कि अब कुछ करो। उस दिन के बाद आरव बदला। उसने कम बोलना शुरू किया, कम वादे किए, कम दिखावा किया। हर दिन थोड़ा थोड़ा काम, कोई ताली नहीं, कोई तारीफ नहीं, पर आत्मसम्मान लौट रहा था। कुछ महीनों बाद लोग खुद पूछने लगे, तुमने यह सब कैसे किया। आरव मुस्कुराया और बोला, बस चुप रहा और काम करता रहा। याद रखिए, ज्यादा बोलना ऊर्जा खत्म करता है, कम बोलना फोकस बढ़ाता है, और लगातार काम पहचान बनाता है। क्योंकि शब्द वादे करते हैं, काम इतिहास बनाता है। आज से कम बोलिए और ज्यादा कीजिए, क्योंकि जो सच में करता है उसे साबित करने की
जरूरत नहीं होती। अगर यह कहानी आपको पसंद आई हो और इससे आपको कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे शेयर करें उन लोगों के साथ जो कम बोलकर ज्यादा करना चाहते हैं।